आपको गर्मियों से बचाने दो प्रोडक्ट्स ले आया हूं मैं भाई, बहुत ही नेक्स्ट लेवल है। सबसे पहले तो चेकआउट कर लो, आपका टेबल फैन रहेगा, काफी अच्छा रिस्पॉन्स दिया था आपने लास्ट वीडियो में। इसमें सबसे पहली बात यहाँ पर आप देख सकते हो वायरलेस रहेगा, 10 स्पीड रहेगी, कोई वायर से कनेक्टेड नहीं है, 90 डिग्री का एंगल रहेगा इसमें, देख सकते हो बहुत अच्छा। इसमें स्विंग के साथ साथ रोटेशन भी है इसमें। फिर अगर ट्रैवल ज्यादा करते हो, इतना बड़ा नहीं कैरी करना, तो भाई ये हैंडल्ड फैन हो जाएगा, कोई ये चीप मार्केट में सेल होने वाला नहीं है। सबसे पहले देख सकते हो डिजिटल डिस्प्ले है, विद दैट 3000 mAh की बैटरी है इसमें। बंद करता हूं, यहां पर ऑन करें तो यहां पर आप देख सकते हो कूलिंग मोड भी है, जो कि इसके अंदर कूलिंग प्लेट डली है, जो कि ठंडा कर देती है बर्फ जितना। तो सीरियसली ये एक हो जाएगा फैन प्लस आइस क्यूब्स ऑन योर फेस। तो जिसको भी स्किन इरिटेशन होती है, स्किन प्रॉब्लम है, उनके लिए बहुत अच्छा है। प्रीमियम क्वालिटी, रिचार्जेबल टाइप सी के साथ रहेगा। तो दोनों के दोनों प्रोडक्ट्स प्रीमियम रहने वाले, कोई भी चीप नहीं। कहां पर? वेबसाइट पे लाइव हो गया, तो जितना जल्दी हो ग्रैब कर लेना, क्योंकि गर्मी है भाई, जल्दी जल्दी स्टॉक आउट होगा, तो जितना जल्दी हो बाय करो।